Hello guys, this is Nadeem and we are on a mission to teach at least 1 million people how to evolve digitally and earn a living online. Welcome to my YouTube channel. तो लास्ट लेक्चर में हमने टेक्स्ट टूल देखा था। टेक्स्ट टूल के कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स देखे थे। आज हम देखेंगे टेक्स्ट टूल के कुछ बाकी जो बच गए थे वो चीज़ें, कुछ शॉर्टकट्स, और इसके अलावा आगे के टूल्स देखेंगे। ये कोरल में टेक्स्ट टूल के आगे जो भी टूल्स हैं वो देखेंगे। तो without any further ado, let's get started. ये आ गए हम कोरल के इंटरफेस के अंदर। लास्ट टाइम हमने टेक्स्ट टूल खत्म किया था। टेक्स्ट टूल जैसे कि मैंने बताया था आपको कि टेक्स्ट टूल हम दो तरीके से यूज करते हैं। एक है सिंपल फ्लो टेक्स्ट और दूसरा टेक्स्ट बॉक्स। तो सिंपल फ्लो टेक्स्ट कुछ इस तरह से हम टाइप करते हैं। और अगर मुझे यही टेक्स्ट बॉक्स में टाइप करना है, टेक्स्ट बॉक्स में इस तरह से प्लेस करके और ये टेक्स्ट बॉक्स के अंदर टाइप करूंगा। ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट शॉर्टकट मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताना भूल गया था, तो ये लेक्चर चालू करने से पहले मैं सोचा कि ये शॉर्टकट बता देता हूँ। फिर हम देखेंगे डायमेंशन टूल और कनेक्टर टूल। तो शॉर्टकट ये था कि अगर मुझे सिंपल फ्लो टेक्स्ट से इसको कन्वर्ट करना है टेक्स्ट बॉक्स के अंदर, तो इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, या फिर टेक्स्ट बॉक्स से मुझे सिंपल फ्लो टेक्स्ट में कन्वर्ट करना है किसी टेक्स्ट को, तो वो किस तरह से करेंगे। इसका शॉर्टकट है Ctrl+F8। जैसे ही मैं Ctrl+F8 प्रेस करूंगा तो ये सिंपल फ्लो टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाएगा टेक्स्ट बॉक्स से। और अगर मैं सिंपल फ्लो टेक्स्ट को Ctrl+F8 से प्रेस करूंगा तो ये टेक्स्ट बॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है। तो ये यहाँ पे आपका टेक्स्ट टूल खत्म हो गया। टेक्स्ट टूल के और भी बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं जो कि मैं टेक्स्ट के टैब में बताऊंगा। तो आइए इसके बाद कौन सा टूल है वो देखते हैं। ये है डायमेंशन टूल। डायमेंशन टूल के अंदर हमारे पास बहुत सारे डायमेंशन टूल्स हैं। सबसे पहला पैरेलल डायमेंशन। तो पैरेलल डायमेंशन को समझने के लिए हम एक काम करते हैं, कुछ शेप्स बना लेते हैं। जैसे कि हमने ये कुछ शेप्स बना लिए। पैरेलल डायमेंशन होता क्या है, तो जैसे कि मुझे ना किसी लाइन का या फिर किसी सेगमेंट का मुझे डायमेंशन पता करना, तो मैं पैरेलल डायमेंशन यूज करूंगा। पैरेलल डायमेंशन लेके अगर मुझे इस रेक्टेंगल का ये पूरा डायमेंशन पता करना है तो मैं इस पॉइंट पे सिलेक्ट करूंगा, इस पॉइंट पे सिलेक्ट करूंगा और इसका डायमेंशन क्या है वो पता कर सकता हूँ। ठीक है। अगर मुझे वर्टिकल में पता करना है तो इस तरह से डायमेंशन पता कर सकता हूँ। अगर मुझे यहाँ से इसका डायमेंशन पता करना है, ये स्ट्रेट लाइन तो है लेकिन एंगुलर पे है, एंगल पे है, कुछ मतलब टेढ़ा है, ये सीधा नहीं है एकदम, तो वो भी हम पैरेलल डायमेंशन का यूज करके पता कर सकते हैं। अगर मुझे फॉर एग्जांपल यहाँ से इस पोर्शन का पता करना है, ये भी पता कर सकते हैं। तो पैरेलल डायमेंशन सबसे ज्यादा यूज कर सकते हैं आप। पैरेलल डायमेंशन के बाद जो टूल आता है वो है हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायमेंशन। इसमें आप सिर्फ वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल ही डायमेंशन पता कर सकते हैं। इसमें आपको इस तरह का इंक्लाइंड पोर्शन का डायमेंशन आप नहीं पता कर सकते। आइए चेक करते हैं एक एक करके। मुझे इस पोर्शन का डायमेंशन अगर पता करना है इस तरह से पता कर सकता हूँ, इस पोर्शन का करना है इस तरह से कर सकता हूँ। लेकिन फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ से यहाँ तक का पता करना है, ये आप नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायमेंशन ही पता कर सकता है। ठीक है। आइए उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं कौन सा है, एंगुलर डायमेंशन। एंगुलर डायमेंशन से हम एंगल्स मेजर करते हैं। ये किस तरह से, जैसे कि मुझे इस एंगल का डायमेंशन पता करना, तो मैं क्या करूँगा, पहले इस एंगल के नोट्स को सिलेक्ट करूँगा। एंगल के नोट्स को सिलेक्ट करके और प्रेस करके मैं लेफ्ट क्लिक ड्रैग करूँगा। सबसे पहले ये लाइन ड्रैग किया। अब मैं जो एंगल है वो एंगल क्रिएट करूँगा। एंगल क्रिएट किया, या अब मुझे कहाँ पे कितना पोजीशन एंगल दिखाना है, यहाँ पे मैं दिखाना चाह रहा हूँ, ये मेरा एंगल का मेजरमेंट आ जाएगा। आइए एक दूसरा एंगल का लेके देखते हैं। तो 90 डिग्री था, तो ये
रैंडम नंबर लेके देखते हैं, रैंडम एंगल लेके देखते हैं। मैं यहाँ से मेज़र करूँगा, सबसे पहले एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया और फिर इस एंगल को मेज़र करूँगा, तो ये मेरा एंगल का मेज़रमेंट आ गया। इस तरह से हम एंगल को मेज़र कर सकते हैं। आगे देखते हैं कौन सा टूल है, ये है सेगमेंट डायमेंशन टूल। सेगमेंट डायमेंशन टूल क्या होता है, जैसे कि कोई एक छोटा सा सेगमेंट है कहीं पे, हम कभी कभी ड्रॉ करते हैं तो हल्का सा लाइन रहता है छोटा सा, बस इतना सा पोर्शन, ये सेगमेंट कहलाता है। और इसमें रेक्टेंगल में ये पूरा स्ट्रेट लाइन है यहाँ तक का, लेकिन ये छोटा सा इसके अंदर से सेगमेंट निकला हुआ है। इस सेगमेंट का मुझे अगर डायमेंशन पता करना है तो मैं सेगमेंट टूल, डायमेंशन टूल लूंगा और इससे मेजर कर सकते हैं। सबसे पहले क्या करना है, उस सेगमेंट को क्लिक करना है, क्लिक करके इसका डायमेंशन पता हो जाएगा। फॉर एग्जांपल मुझे इसका, इस सेगमेंट का डायमेंशन पता करना है, इस सेगमेंट को क्लिक किया और अपने आप डायमेंशन उसका ड्रैग करके हम मेजर कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे कुछ ऑप्शंस है, आपको फ्रैक्शन में चाहिए, डेसिमल में चाहिए, जिस तरह से भी चाहिए आप वो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको 2 डिजिट में चाहिए, 3 डिजिट में चाहिए, कितने डिजिट में चाहिए वो भी यहाँ से हम मेजर कर सकते हैं। आपको mm में चाहिए, mm में भी मेजर कर सकते हैं। इसके अलावा इंचेस वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं। ठीक है, क्लियर हो गया है। अब नेक्स्ट टूल देखते हैं हम, नेक्स्ट टूल कौन सा है। नेक्स्ट टूल है हमारा टूल एक कॉल आउट। तो ये मोस्टली जैसे हम इंडस्ट्रीज वगैरह में, फैक्ट्रीज वगैरह में कोई भी प्लान, कोई भी ऑब्जेक्ट का प्लान या फिर कोई भी चीज़ का प्लान हम बनाते हैं, या फिर इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि किसी चीज़ का छोटी चीज़ का मुझे डिटेल में लिखना है, तो मैं क्या करूँगा, ये टूल लूंगा, टूल एक कॉल आउट। आइए इसको देखते हैं तो आपको और क्लियरिटी आएगा कि किस तरह से यूज़ करते हैं। मुझे इस कॉर्नर के बारे में कुछ टाइप करना है, मैं यहाँ पे इस कॉर्नर को इंडिकेट किया, मैं इसके बारे में कुछ तो इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ। तो दिस कॉर्नर इज इन द लेफ्ट बॉटम कॉर्नर एंगल ऑफ मिडल रेक्टेंगल, है ना। इस तरह से मैं किसी चीज के बारे में डिटेल लिख सकता हूँ। तो ये कॉल आउट है। तो ये टूल आप लोगों को समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से। कोई भी इसके बारे में आपको कंफ्यूजन हो या फिर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपके सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ और सारे कमेंट्स का रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। आइए इसके बाद नेक्स्ट टूल देखते हैं। नेक्स्ट टूल कौन सा है, नेक्स्ट टूल है कनेक्टर टूल। कनेक्टर टूल से हम जैसे जब भी हम मैनेजमेंट या प्लानिंग के कुछ काम करते हैं इसमें यूज में आता है। जैसे मेरे पास कुछ एक डिटेल है, उसके बाद यहाँ पे कुछ डिटेल है, यहाँ पे कुछ डिटेल है और यहाँ पे कुछ डिटेल है। ये 4 डिटेल्स हैं, ये 4 डिटेल्स का आपस में कुछ तो रिलेशन है। तो इस रिलेशन को बताने के लिए हम कनेक्टर का यूज करते हैं। ये मैनेजमेंट के सॉफ्टवेयर के अंदर कोई भी प्रोजेक्ट को मैनेज कर रहा हूँ या फिर किसी वर्क को मैनेज कर रहा हूँ तो वहाँ पे ये यूज में आता है। और इस तरह का टूल अच्छा है, इसमें कोरल में भी दिया हुआ है, लेकिन मोस्टली एज अ डिजाइनर, ग्राफिक डिजाइनर आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इसमें कनेक्टर में बहुत सारे कनेक्टर्स हैं मेरे पास। सबसे पहला है स्ट्रेट लाइन कनेक्टर, राइट एंगल कनेक्टर, फिर राउंडेड राइट एंगल कनेक्टर। तो आइए देखते हैं। पहले राउंडेड राइट एंगल में लेता हूँ। मुझे इस रेक्टेंगल से ज्वाइन करने का है, कौन से रेक्टेंगल को, इस रेक्टेंगल के ये वाले साइड, ताकि मैं बता सकूं ये और ये रेक्टेंगल, सबसे पहले ये और ये रेक्टेंगल में कुछ रिलेशन है। अब ये और ये रेक्टेंगल में भी कुछ रिलेशन है, ठीक है, लेकिन ये और ये रेक्टेंगल में कुछ रिलेशन नहीं है। और मैं बताना चाहूंगा कि ये और ये रेक्टेंगल में कुछ रिलेशन है। मैंने ये रिलेशन बता दिया, आप इसको किधर भी मूव कीजिए, कहीं पे भी मूव कीजिएगा, ये वो रिलेशंस बने हुए ही रहेंगे। तो ये मोस्टली मैनेजमेंट, जब कोई भी चीज़ का मैनेजमेंट कर रहा हो तो वहाँ पे ये काम में आता है। अब यहाँ पे
इस लाइन को कलर करना है तो कलर भी कर सकते हैं हम, दूसरे किसी कलर से कलर करना है तो इस तरह से भी कर सकते हैं, या फिर लाइन का अलग अलग जो आउटलाइन का अलग अलग शेप्स हैं वो भी कर सकते हैं, इसका वेट भी हम इंक्रीज कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। ये सारी चीज़ लाइन के ऊपर आप अप्लाई कर सकते हैं। ये है कनेक्टर। कनेक्टर उतना इंपॉर्टेंट टूल नहीं है, आप एक बार सिर्फ इसको गो थ्रू कर लीजिएगा, इतना काफ़ी है। आइए नेक्स्ट टूल देखते हैं। तो नेक्स्ट टूल में हमारे पास है इफेक्ट्स के पूरे टूल्स। इफेक्ट्स के टूल के अंदर हमारे पास 6 टूल है, 6 नहीं 7 है बल्कि। शेडो, कंटूर, ब्लेंड, डिस्टॉर्ट, एनवेलप, एक्सट्रूड, ब्लॉक शेडो। तो बेहतर ये रहेगा कि मैं आपको ये सारे टूल्स एक साथ बताऊं, ताकि ये पूरा इफेक्ट्स का पोर्शन हम एक साथ कवर करें और आपको भी समझने में इजी हो। ये हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक अपना खूब खूब ख्याल रखें और प्रैक्टिस करें। कोई भी डाउट हो तो फेसबुक ग्रुप ज्वाइन कर लें, हमारा ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, सब्सक्राइब कर लें याद से। बाय, टेक केयर।